हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ लोग पिट गया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी रेडमी का 10 डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी रेडमी का 10 डिवाइस है, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में ईयरफोन वर्क नहीं कर रहा है, वन साइड ईयरफोन में साउंड नहीं आ रहा है, दोनों साइड की ईयरफोन में साउंड है प्रॉब्लम कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को मैं 100% फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो आपकी लेके आते रहते हैं। अगर आपको कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस यहाँ पर आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। किसी भाई का सवाल है, हमारा ईयरफोन है हेडफोन जाके कनेक्ट डिस्कनेक्ट प्रॉब्लम कर रहा है, ईयरफोन है वर्क ही नहीं करता। किसी भाई का सवाल है, हमारा ईयरफोन जैसे ही लगाते हैं तो एक साइड के साउंड आता है, एक साइड में साउंड नहीं आता। किसी भाई का सवाल है ईयरफोन में साउंड है कम आ रहा है। तो आपको इस वीडियो को एंड तक फॉलो करना है। सबसे पहले तो आपको जाना सेटिंग में। देखो एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आपको लगता है ये प्रॉब्लम अपडेट करने की बात आई थी, तो आपको करना क्या है, आपके डिवाइस में जो अपडेट चला है उसे आपको दोबारा से अपडेट करना है, री अपडेट। हालांकि नए अपडेट तो आना बंद हो चुके हैं आपके डिवाइस में, बट जो अपडेट चला है उसे आपको री अपडेट करना, आपका डिवाइस दोबारा से ऑप्टिमाइज हो जाएगा। ठीक है, देन आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एडिशनल सेटिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको नीचे आना, एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसेबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देंगे, जनरल, विजन, हेयरिंग, फिजिकल। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहली बात, आपका मोनो ऑडियो होगा ऑफ होगा, तो आपको इसे ऑन कर देना है। ठीक है, हो सकता है किसी भाई का ऑन भी हो, तो आपको दोबारा से ऑफ करके दोबारा से ऑन कर देना है ताकि अपडेट हो सके। ठीक है, आप एक चीज़ ध्यान रखना, ईयरफोन लगाने के बाद आपको चेक करना है कि आपका ऑडियो बैलेंसर लेफ्ट दिखा रहा है कि राइट दिखा रहा है, सॉरी राइट दिखा रहा है। ठीक है, यहाँ से क्या कर सकते हो आप, एक ईयरफोन का साउंड है बंद कर सकते हो। बट एक चीज़ ध्यान रखना, ईयरफोन लगाने के बाद ही इस सेटिंग को ऑडियो बैलेंस को छेड़ना है आपको। अगर ईयरफोन नहीं लगा हुआ है तो इस चीज़ का ध्यान रखना, आपका स्पीकर है वो ऑफ हो जाएगा। एक साइड का आप स्पीकर को भी बंद कर सकते हो, ये सेटिंग है वो स्पीकर की है, बट ईयरफोन लगाओगे तो ईयरफोन पे सपोर्ट करेगी। ठीक है, ईयरफोन लगाने के बाद ही चेक करना ऑडियो बैलेंस लेफ्ट दिखा रहा है कि राइट दिखा रहा है। तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना डिफॉल्ट पे, दोनों ही ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। बाई चांस किसी भाई का सवाल होगा कि हमारा तो बीचों बीच में ही दिखा रहा है, तो आपको एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से इसे बीच बीच में लगा देना ताकि अपडेट हो सके। एक बार हिला देना, ठीक है, प्रॉपर तरीके से आपके ईयरफोन में साउंड आने लगेगा। तो गाइस यहाँ पर इस सेटिंग को फॉलो करना, आपका ईयरफोन प्रॉपर 100% फिक्स हो जाएगा। दूसरी बात, किसी भाई का सवाल था हमारा हेडफोन जाकर कनेक्ट डिस्कनेक्ट कर रहा है, तो आपको किसी अपने फ्रेंड वगैरह के ईयरफोन लेके चेक करना है। अगर वो भी कर रहा है तो आपका हेडफोन जगह खराब है, सर्विस सेंटर विजिट करके आपको चेक करना है, चेंज करा लेना। ठीक है, दूसरी बात बोलना चाहूँगा, हो सकता है आपका ईयरफोन प्रॉब्लम कर रहा हो अभी भी, तो एक चीज़ बोलना चाहूँगा, आपको एक लोकल ईयरफोन को परचेस करना मार्केट से, अपने फ़ोन को ही ले जाकर। कभी कभी ईयरफोन है सपोर्ट नहीं करते रेडमी के डिवाइस में, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना चाहिए। पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, कोई सवाल है आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना है।